Hello dear students, in this video we will understand an important concept of managerial economics which helps managers in their decision making. And this concept is elasticity of demand. Is video mein hum cover karenge what is elasticity of demand and what are the various types of elasticity of demand. So first we will understand what is elasticity of demand or introduction to elasticity of demand. As we have studied ki jo law of demand hai, it explains that other things remaining the same, when the price of good rises, its quantity demanded falls and vice versa. Demand of law of demand jo hai wo indicate karta hai direction of change in quantity demanded in response to a change in price. Par ये जो लॉ है ये प्राइस में चेंज होने से डिमांड में कितना चेंज हो रहा है और टू व्हाट एक्सटेंट ये चेंज हो रहा है उसको एक्सप्लेन नहीं करता है. और अगर हमें ये पता है कि प्राइस में चेंज होने से डिमांड में कितना चेंज होगा तो वो हमारे लिए डिसीजन मेकिंग में ज़्यादा हेल्पफुल होगा. और ये जो इन्फॉर्मेशन है दैट इज़ प्रोवाइडेड बाय कंसेप्ट ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. So first, what is elasticity? Elasticity is the proportional or percentage change in one variable due to proportional change in another variable. एक variable में अगर कोई change होता है तो उसके कारण दूसरे variable में कितना change होता है वो elasticity के through explain किया जाता है. Elasticity को हम capital E के through denote करते हैं. Formula ऐसे लिख सकते हैं हम, percentage change in X upon percentage change in Y. अगर Y में प्रोपोर्शनल चेंज होता है तो उसके कारण X में जो परसेंटेज चेंज होगा आएगा उसे हम इलास्टिसिटी के थ्रू मेज़र करेंगे. इलास्टिसिटी का जो वैल्यू है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है. अगर Y में चेंज जितना Y में चेंज है उतना ही चेंज X में भी है तो वो जो इलास्टिसिटी होगी दैट विल बी इक्वल टू 1. Elasticity can be relatively elastic, means E is greater than 1 when the proportional change in X is greater than proportional change in Y. It can be perfectly inelastic, that is E is equal to 0 when any change in Y will have no effect on X. Those case mein E will be equal to 0. It can be infinite or perfectly elastic when a change in Y will have infinite effect on X. It can be less than 1, is less than 1 or relatively inelastic when the proportional change in X is less than proportional change in Y. तो ये जो elasticity है वो equal to 1 हो सकती है, equal to 0 हो सकती है, equal to infinite हो सकती है और it can be greater than 1 or less than 1. So elasticity of demand is defined as a percentage change in quantity demanded caused by percentage change in demand determinants. Agar price of the product, income of the consumer ya price of the related goods etc mein koi change aata hai to uske karan quantity demanded mein kitna change aayega usko hum elasticity of demand ke through measure karte hain. Agar demand परफेक्टली इलास्टिक है तो उसका मतलब है कि जो रिस्पॉन्सिवनेस है वो मैक्सिमम है. अगर डिमांड परफेक्टली इन इलास्टिक है तो इसका मतलब यह है कि रिस्पॉन्सिवनेस ज़ीरो है. अगर प्राइस में, इनकम में या रिलेटेड गुड्स की प्राइस में चेंज होने के कारण डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज आ रहा है तो मीन्स रिस्पॉन्सिवनेस ज़्यादा है और उस केस में जो डिमांड है वो परफेक्टली इलास्टिक होगी. पर अगर प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट कंज्यूमर की इनकम में या प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स में चेंज होने से डिमांड में कोई चेंज नहीं आ रहा है तो जो डिमांड है वो परफेक्टली इनएलास्टिक होगी और जो रिस्पॉन्सिवनेस है वो ज़ीरो होगा. तो जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है उसमें हम मेज़र करते हैं रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ डिमांड टू द चेंज इन इट्स परसेंटेज चेंज इन इट्स डिटर्मिनेंट्स. नॉर्मली जो डिमांड फॉर नेसेसिटीज़ है वो हाईली इनइलास्टिक होती है और डिमांड फॉर लग्जरी प्रोडक्ट जो है वो हाईली इलास्टिक होती है. फॉर एग्ज़ाम्पल हम सॉल्ट
और ज्वेलरी की अगर हम बात करें तो सॉल्ट जो है वो एक नेसेसिटी है, और उस केस में हमारी इनकम में चेंज हो जाए या सॉल्ट की प्राइस में चेंज आ जाए, उसकी जो डिमांड है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। पर ज्वेलरी के केस में अगर ज्वेलरी की प्राइस में चेंज आता है या कंज्यूमर की इनकम में चेंज आता है तो उसकी जो डिमांड है उसमें बहुत ज़्यादा चेंज आता है। तो लग्जरी प्रोडक्ट्स के लिए जो डिमांड है वो हाईली इलास्टिक होती है, और नेसेसरी गुड्स के लिए जो डिमांड है वो इनइलास्टिक होती है। कम्स टाइप्स ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। बेसिकली देयर आर फोर टाइप्स ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, व्हेन वी स्टडी द परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ अ प्रोडक्ट ड्यू टू द परसेंटेज चेंज इन इट्स प्राइस, तो उसे हम प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं। जब हम इनकम में चेंज होने के कारण प्रोडक्ट की डिमांड में चेंज को मेज़र करते हैं तो उसे हम इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं। क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में हम स्टडी करते हैं रिलेटेड गुड्स की प्राइस में चेंज होने के कारण किसी गुड के डिमांड में कितना चेंज होता है। और एडवर्टाइजिंग इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है एक, जिसमें हम स्टडी करते हैं कि अगर एक फर्म अपने एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर को घटाती या बढ़ाती है तो उसके कारण उसके प्रोडक्ट की डिमांड में कितना चेंज आता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इस वीडियो में हम प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को डिटेल में समझेंगे। बाकी जो तीनों टाइप्स हैं इलास्टिसिटी के, इनकम, क्रॉस एंड एडवर्टाइजिंग, उसको हम अगले वीडियो में समझेंगे। Price elasticity of demand can be defined as the percentage change in quantity demanded of a product due to the percentage change in its price, other things remaining constant. Other things remaining constant, अगर एक गुड के प्राइस में चेंज आता है तो उसके कारण उस गुड के डिमांड में कितना चेंज आएगा, किस एक्सटेंट तक चेंज आएगा, उसको हम प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के थ्रू मेज़र करते हैं। इट कैन बी रिटन एज price elasticity of demand is equal to percentage change in quantity demanded upon percentage change in price. Price elasticity of demand को हम EP से represent करते हैं, denote करते हैं। इसका जो formula वो है percentage change in quantity demanded upon percentage change in price, और EP is equal to change in Q upon change in P into P upon Q, where change in Q means change in quantity after change in price, change in P, change in price, changed price, P is original price and Q is original quantity demanded, and EP is equal to price elasticity of demand. So price of elasticity of demand is equal to proportionate change in quantity demanded upon proportionate change in its price. For example, demand for petrol reduces by demand for petrol reduces by 2% as a result of an increase in petrol price by 10%. अगर petrol की जो prices हैं 10% से बढ़ जाती है तो जो demand for petrol है वो 2% से घट जाती है, तो price elasticity of जो डिमांड होगा वो होगा 2% अपॉन 10% और 0.20। इट मीन्स प्राइस में 10% चेंज होने से जो डिमांड है वो 2% से कम हो जाती है। एज़ वी ऑल नो प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में इनवर्स रिलेशनशिप होता है, तो इसके कारण जो प्राइस इलास्टिसिटी होती है वो नेगेटिव होती है। Then we will understand the factors determining price elasticity of demand. बहुत सारे factors हैं जिन पर depend करता है कि जो price elasticity of demand है वो ज़्यादा होगी या कम होगी, price elasticity low होगी या ज़्यादा होगी। First है availability and closeness of substitutes. अगर किसी product के close substitutes नहीं हैं तो उसकी जो इलास्टिसिटी होगी, प्राइस इलास्टिसिटी होगी वो लोअर होगी देन उन प्रोडक्ट्स की तुलना में जिनके ज़्यादा सब्सिट्यूट्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अगर हमारे पास सब्सिट्यूट नहीं है किसी भी प्रोडक्ट के, तो हमें अपनी नीड को पूरा करने के लिए उसी प्रोडक्ट को यूज़ करना पड़ेगा, चाहे उसकी जो प्राइस है वो ज़्यादा ही क्यों ना हो जाए। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम
कुछ वाटर और इलेक्ट्रिसिटी की हम बात करें, अगर वाटर इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस बढ़ जाते हैं तो भी हमें, चूँकि हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, हमारे पास इनका कोई सब्सिट्यूट नहीं है, तो हमें इन्हें ही कंज्यूम करना पड़ेगा, तो उस केस में जो प्राइस इलास्टिसिटी है वो लो होगी। पर अगर टीवी है, टीवी का एक ब्रांड के टीवी का प्राइस बढ़ जाता है तो हम दूसरे ब्रांड पे शिफ्ट हो सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे सब्सिट्यूट्स हमारे लिए अवेलेबल हैं, तो ऐसे केस में जो प्राइस इलास्टिसिटी है वो ज़्यादा होगी। देन सेकेंड जो डिटर्मिनेंट है वो है प्रपोर्शन ऑफ इनकम स्पेंट ऑन द प्रोडक्ट। जो प्राइस इलास्टिसिटी है वो इनलास्टिक होगी अगर हम किसी प्रोडक्ट या सर्विस पे अपने इनकम का बहुत छोटा सा अमाउंट खर्च करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे शुगर है या सॉल्ट है, इस पर हम बहुत एक छोटा अमाउंट अपनी इनकम पर का खर्च करते हैं, तो इनकी प्राइस में चेंज होने से भी इनकी डिमांड में कोई ज़्यादा चेंज नहीं आएगा। पर कुछ गुड्स ऐसी होती हैं जिन पे हम अपने इनकम का एक बहुत बड़ा पार्ट खर्च करते हैं, तो उस केस में अगर उनकी प्राइस में चेंज आता है तो उनकी जो डिमांड है उसमें भी ज़्यादा चेंज आएगा और उनकी जो इलास्टिसिटी है, डिमांड की जो इलास्टिसिटी है वो ज़्यादा होगी। देन थर्ड डिटर्मिनेंट है टाइम पीरियड। जो डिमांड है वो लॉन्ग रन में ज़्यादा इलास्टिक होती है एज़ कम्पेयर टू शॉर्ट रन। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर जैसे पेट्रोल है, पेट्रोल की प्राइसेस अगर एक बहुत लंबे टाइम तक बढ़ती रहती हैं तो हम अपनी जो व्हीकल है उसको, हम पेट्रोल कार को हम डीजल कार से रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगर लंबा टाइम पीरियड इन्वॉल्व है, लंबा टाइम पीरियड हम कंसीडर कर रहे हैं, तो इलास्टिसिटी ज़्यादा होगी। शॉर्ट रन में जो इलास्टिसिटी है वो कम होगी। देन यूज़ ऑफ द प्रोडक्ट। जिन प्रोडक्ट्स को हम वैरायटी ऑफ यूजेस में यूज़ करते हैं, जिन प्रोडक्ट्स के लार्ज नंबर ऑफ यूजेस होते हैं, उनकी जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो ज़्यादा होती है, और जिन प्रोडक्ट्स के यूजेस लिमिटेड होते हैं उनकी जो इलास्टिसिटी है वो कम होती है। एंड नेक्स्ट डिटर्मिनेंट है हैबिट फॉर्मेशन। कुछ प्रोडक्ट्स इसलिए यूज़ किए जाते हैं या कंज्यूम किए जाते हैं क्योंकि जो कंज्यूमर है उसको उनकी आदत हो जाती है, तो ऐसे प्रोडक्ट के केस में उनकी प्राइस में भी चेंज आता है, तो कंज्यूमर का जो कंजम्पशन है उसकी जो डिमांड है उन प्रोडक्ट्स के लिए उसमें कोई चेंज नहीं आता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम अल्कोहल की बात करें, सिगरेट की बात करें, तो ये कंज्यूमर अपनी हैबिचुअल हो जाता है इन गुड्स के कंजम्पशन के लिए, तो इनके प्राइस में चेंज होने पे भी उसकी जो डिमांड है उसमें कोई चेंज नहीं आता है, तो जो प्राइस इलास्टिसिटी है इस तरह के प्रोडक्ट्स की वो रिलेटिवली इनइलास्टिक होती है। देन व्हाट आर द टाइप्स ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। बेसिकली प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के 5 टाइप्स होते हैं। परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड, रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड, रिलेटिवली इनइलास्टिक डिमांड एंड यूनिटरी इलास्टिक डिमांड। सबसे पहले हम बात करेंगे परफेक्टली इलास्टिक डिमांड। व्हेन अ स्मॉल चेंज इन प्राइस ऑफ अ प्रोडक्ट कॉजेज अ मेजर चेंज इन इट्स डिमांड, इट इज़ सेड टू बी परफेक्टली इलास्टिक डिमांड। किसी प्रोडक्ट की प्राइस में थोड़ा सा भी चेंज होने से उसकी डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज होता है तो उसको हम परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कहते हैं, और इस केस में जो डिमांड है दैट इज़ इक्वल टू इनफाइनाइट। अगर ज़रा सा भी प्राइस बढ़ जाती है तो डिमांड बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, और ज़रा सा भी प्राइस कम हो जाती है तो डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इस केस में जो डिमांड है वो परफेक्टली इलास्टिक होगी या इक्वल टू इनफाइनाइट होगी। देन परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड का मतलब है व्हेन प्रोडक्ट के प्राइस में चेंज होने से जो प्रोडक्ट है उसकी डिमांड में कोई चेंज नहीं आता। व्हेन देयर इज़ नो चेंज प्रोड्यूस्ड इन द डिमांड ऑफ प्रोडक्ट विद चेंज इन इट्स प्राइस। प्राइस घट रही है या बढ़ रही है पर डिमांड में कोई चेंज नहीं है, तो उस केस में जो डिमांड है वो परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड होगी, और जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो होगी EP इज इक्वल टू 0। देन रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड। इट रेफर्स टू
the demand when the proportionate change produced in demand is greater than the proportionate change in price of a product. जब price of a product में जितना change हो रहा है उससे ज़्यादा change demand में हो रहा है तो उसको हम कहते हैं relatively elastic demand. और इस केस में जो numerical value है वो 1 to infinite के बीच में होती है और इसको हम लिखते हैं EP is greater than 1. Then next type of price elasticity is relatively inelastic demand. It is one when the percentage change produced in demand is less than the percentage change in price of a product. जितना change price में आ रहा है उससे कम change क्वांटिटी डिमांडेड में आ रहा है तो उसको हम रिलेटिवली इनइलास्टिक डिमांड कहते हैं. और न्यूमेरिकल वैल्यू इस तरह की डिमांड के लिए होती है जीरो से बीच के जीरो से वन के बीच में और इसे हम लिखते हैं ईपी इज़ लेस देन वन. तो रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड के केस में जो प्राइस है उसमें जितना चेंज हो रहा है उससे ज़्यादा चेंज हमारी डिमांड में होता है. अगर प्राइस 10% से कम हुई तो डिमांड 20% से बढ़ गई तो इसे हम कहेंगे रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड. रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड के केस में जितना चेंज प्राइस में है उससे कम चेंज डिमांड में. फॉर एग्जांपल प्राइस हमारी 10% से घटी पर जो डिमांड है वो हमारी सिर्फ 5% से ही बढ़ी तो उस केस में जो डिमांड है उसको हम कहेंगे रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड. एंड फिफ्थ टाइप ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है यूनिटरी elastic demand. When the proportionate change produced in demand is equal to the change in the price of the product, it is known as unitary elastic demand. और उस केस में जो numerical value है that is equal to 1, EP is equal to 1. Unitary elastic demand का मतलब है जितना change price में हो रहा है उतना ही change किसी good की demand में हो रहा है. अगर प्राइस 10% से बढ़ती है तो डिमांड 10% से घट जाती है उस केस में जो डिमांड इलास्टिसिटी है दैट इज इक्वल टू 1 और उसे हम लिखेंगे ईपी इज इक्वल टू 1. जितना चेंज प्राइस में हुआ है उतना ही चेंज डिमांड में हुआ है तो उस केस में जो प्राइस इलास्टिसिटी है दैट विल बी इक्वल टू. पांचवा टाइप की प्राइस इलास्टिसिटीज ऑफ डिमांड को हम ग्राफ के थ्रू भी समझ सकते हैं. हमने यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं पांच ग्राफ हैं. पहले ग्राफ में ईपी इज़ इक्वल टू इनफाइनाइट परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व जो शो कर रहा है. सेकंड ग्राफ में ईपी इज़ लेस देन 1 रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड वो शो कर रहा है. थर्ड ग्राफ में ईपी इज़ इक्वल टू 1 जो यूनिटरी इलास्टिक डिमांड को शो कर रहा है. फोर्थ ग्राफ में ई पी इज़ ग्रेटर देन 1 जो रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड को शो कर रहा है. और फिफ्थ ग्राफ शो कर रहा है परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड को जहाँ पे ई पी इज़ इक्वल टू 0. तो जो सबसे पहले हम लेते हैं फर्स्ट ग्राफ जहाँ ई पी इज़ इक्वल टू इनफाइनाइट है. इस ग्राफ में हमने वाई एक्सिस पे प्राइस लिया है और एक्स एक्सिस पे हमने क्वांटिटी डिमांडेड लिया है. जो प्राइस है दैट इज़ ओपी और उस प्राइस पे गिवन प्राइस पे उस प्रोडक्ट की इनफाइनाइट यूनिट्स परचेज की जा रही हैं तो जो डिमांड कर्व है दैट इज़ हॉरिजॉन्टल टू एक्स एक्सिस. इस केस में अगर प्राइस ओपी से थोड़ी सी भी कम या ज़्यादा होगी तो डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज आएगा. तो यह है हमारा परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व जहाँ ई पी इज़ इक्वल टू इनफाइनाइट. सेकेंड ग्राफ है जिसमें हमने शो किया है रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड कर्व को जहाँ प्राइस इलास्टिसिटी इज़ लेस देन 1. अगेन यहाँ पे हमने वाई एक्सिस पे प्राइस है और एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी डिमांडेड है. जब हमारी प्राइस P1 से घट के P2 हो जा प्राइस हमारी P1 से घट के P2 हो जा रही है तो जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो Q1 से बढ़कर Q2 हो जा रही है. पर आप ये ग्राफ से देख सकते हैं जितना चेंज प्राइस में हुआ है उससे कम चेंज डिमांड में हुआ है. प्राइस घटने से डिमांड बढ़ी तो है पर जितनी प्राइस घटी है उतनी डिमांड नहीं बढ़ी है. अगर प्राइस 10% से घटी है तो डिमांड सिर्फ 5% से बढ़ी है तो उस केस में जो इलास्टिसिटी है दैट इज़ लेस देन 1 और यह है हमारा रिलेटिवली इन इलास्टिक
डिमांड कर्व। थर्ड ग्राफ में हमने लिया है यूनिटरी यूनिटरी इलास्टिक डिमांड। जितना चेंज प्राइस में होता है उतना ही चेंज डिमांड में भी होता है। प्राइस हमारी घट के P1 से P2 हो गई है और क्वांटिटी हमारी बढ़ के Q1 से Q2 हो गई है। तो जितना चेंज ग्राफ से ये समझ में आ रहा है कि जितना चेंज प्राइस में हुआ है उतना ही चेंज डिमांड में भी हुआ है। अगर प्राइस हमारी 10% घट गई है तो डिमांड हमारी 10% बढ़ गई है, और उस केस में जो डिमांड है वो यूनिटरी इलास्टिक होगी। EP इज इक्वल टू 1। नेक्स्ट ग्राफ जो है वो शो कर रहा है रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड को, जहाँ EP इज ग्रेटर देन 1। प्राइस अगेन P1 से P2 हो जा रही है और जो डिमांड है वो बढ़ के Q1 से Q2 हो जा रही है। एज यू कैन सी इन द ग्राफ कि जो चेंज है P1 से P2 में द चेंज इज स्मॉल, और जो चेंज इन डिमांड है Q1 से Q2 दैट इज ग्रेटर देन चेंज इन प्राइस। जो गैप है P1 से P2 और Q1 से Q2 के बीच में, उस गैप से ही आप समझ सकते हैं कि जो गैप बिटवीन Q1 Q2 इज ग्रेटर देन गैप बिटवीन P2 P1। मतलब जितना चेंज प्राइस में है उससे ज़्यादा चेंज क्वांटिटी डिमांडेड में है, तो उस केस में जो प्राइस इलास्टिसिटी है दैट इज ग्रेटर देन 1, और ये हमारा रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड कर्व है। एंड नेक्स्ट टाइप ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड, जहाँ पे EP इज इक्वल टू 0। प्राइस में कितना भी चेंज हो, डिमांड में अगर कोई चेंज नहीं होता तो हम उसे परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड कहते हैं। प्राइस हमारी घट के P1 से P2 हो जा रही है, P2 से P3 हो रही है, पर जो क्वांटिटी डिमांडेड है दैट रिमेन्स सेम, दैट इज OQ। क्वांटिटी डिमांडेड में कोई चेंज नहीं हो रहा है प्राइस के घटने या बढ़ने से, तो उस केस में EP इज इक्वल टू 0। इसे हम परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड कहते हैं। अगर आपको इन ग्राफ से रिलेटेड कोई डाउट है तो प्लीज़ मेंशन इट इन कमेंट सेक्शन, और इन ग्राफ को मैं फिर से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।